जो साउंड आ रहा है वो साउंड प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। और एक प्रॉब्लम होता है ज़्यादा लोड देने से यहाँ पर बंद हो जाता है, तो हमने शॉर्ट कर दिया है। तो देखिए इस जगह यहाँ पर स्विच रहेगा, तो ओवरलोड देने से यहाँ पर स्विच बाहर की साइड में चला आता है और यहाँ पर सप्लाई काट हो जाता है। तो यही यहाँ पर है। तो हमारा जो ओवरलोड देने से यहाँ पर जो स्विच है, स्विच में यहाँ पर प्रॉब्लम आ रहा था, तो इसलिए हमने यहाँ पर पूरी तरह शॉर्ट कर दिया है। तो अभी जब हम लोग ग्राइंडिंग मशीन चलाएंगे तब ज़्यादा लोड नहीं देंगे, थोड़ी थोड़ी देर में यहाँ पर बंद करना पड़ेगा, नहीं तो यहाँ पर जो कॉयल है, कॉयल ख़राब हो जाएगा। यहाँ पर जो मोटर लगा हुआ है, मोटर के कॉयल पूरी तरह ख़राब हो जाएगा।